अक्टूबर का महीना शुरू हो चुका है और नए महीने के साथ ही मौसम ने करवट लेनी भी शुरू कर दी है और धीरे धीरे मौसम ठंडक होने लगी है और मौसम के बदलाव के साथ कई बीमारियों और संक्रमण का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। अक्सर बदलते मौसम में इम्यूनिटी कमजोर होने की वजह से बीमारियां आसानी से हमें अपना शिकार बना लेती है और सर्दियां आते ही सर्दी, खांसी और जुकाम के मामले में तेजी बढ़ने लगती है। ऐसे में अदरक एक बढ़िया विकल्प है इस समस्या से बचने का। आमतौर पर अदरक का इस्तेमाल चाय बनाने या सब्जी में मसाले के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप अदरक का अचार भी बना सकते हैं।